शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। एक नए और खूबसूरत दिन की शुरुआत हो चुकी है। बिस्तर से उठें और पढ़ाई करें। सुबह को पढ़े जाने वाले पाठ आसानी से याद हो जाते हैं। Attention please. Now it's time for routine work. Go to toilet, do brush, take a bath and get ready for breakfast. कृपया ध्यान दें, नियमित कार्यों के लिए समय हो गया है। शौचालय जाएं, अच्छे से ब्रश करें, स्नान करें और नाश्ते के लिए तैयार होकर संबंधित स्थल पर पहुंचें। Dear students, now it's time for breakfast. Wash your hands properly and go to the dining table. ब्रेकफास्ट का समय हो गया है। अच्छे से हाथ धुलें और डाइनिंग टेबल पर पहुंचें। Now, time for sports. Please reach to the ground, play with honesty. खेलने का समय हो गया है। कृपया खेल के मैदान में पहुंचें। ईमानदारी से खेलें, सावधानी से खेलें। सोने का समय हो गया है। सोने से पहले बिस्तर को अच्छे से साफ करें। चेहरा, हाथ और पैर धोकर सोने जाएं। शुभ रात्रि। It's time to sleep. Clean bed properly. Wash your face, hands and feet before go to bed. Good night.